नमस्कार सभी को। हमारे चैनल वेट पेट एनिमल चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। मैं डॉक्टर अखिलेश कुमार सिंह। आज की टॉपिक है नेजल ग्लैंडोमा या म्यूकोपुरुलेंट डिस्चार्ज आ रहा है, ये कब से आ रहा है? ये तो हम लेने के 2-3 महीने बाद से, जब मैंने खरीदा दूसरे जगह से, हाँ, उसके 2-3 महीने बाद से ही आने लगा। अच्छा। और आप अपना नाम बताइए। हरी कुशवाहा। हरी कुशवाहा जी, उमरिया से ना? उमरिया से। ठीक है। तो उसके बाद इसकी आपने कहीं इलाज कराया था पहले? नहीं सर, कोई इलाज नहीं। अपने यहाँ संपर्क किए। हाँ, तो हमारे घर जी डॉक्टर थे। हाँ। वो आए, ट्रीटमेंट करे, 2-3 दिन ठीक इंजेक्शन रहे। में क्या लगाए थे, कुछ पता है? इंजेक्शन में सब तो एंथोमेलिन। हाँ, एंथोमेलिन लगाए थे। कितना, 2 डोज 3 डोज कितना हाँ, लगाए? 2-3 डोज लगाए। इसके बाद 2 दिन 3 दिन के लिए आराम रहे, फिर सेम पोजीशन आ जाए। तो एंथोमेलिन से कोई आराम लगा था इसको? 2-3 बार लगा, मतलब लगने के इंजेक्शन लगने के बाद आराम रहे। इसके बाद वही हो जाता रहे। मतलब कुल मिला के परमानेंट रिलीफ नहीं मिल रहा था उससे। और फिर उस गाय में समस्या क्या आती थी? भाई सर्दी जुकाम उसको आ जाती थी। बाद में जब ज़्यादा तेज करे तो ब्लड भी आने लगता था नाक से। और नाक से मवाद जैसा भी निकलता रहता था। मवाद जैसे भी निकलता था जी। तो ये समस्या आपकी गाय की थी। उसके बाद फिर हमने ऑपरेशन जब किया तो उसके बाद उसने आपके यहाँ बच्चा भी दी और ठीक भी रही, पूरी तरह से ठीक रही। तो ठीक है। शिस्टोसोमियोसिस और नेजल ग्रैनुलोमा, इस डिजीज को भी स्नोरिंग डिजीज से भी जाना जाता है, क्योंकि ये चींटी जैसी आवाज़ निकालता है, इसलिए इसको स्नोरिंग डिजीज कहते हैं। यह काजल एजेंट इसका होता है शिस्टोसोमा नेजेलिस और शिस्टोसोमा ओबोविस। तो नाक के अंदर म्यूकस मेम्ब्रेन में पाया जाता है शिस्टोसोमा ऑर्गेनिज्म। और इसका जीवन चक्र जो है घोंघा में पाई जाती है सर्केरिया अवस्था। सर्केरिया अवस्था जो है प्रवेश करता है गाय में। गाय से वो नाक में पहुंच जाता है, उसका साइट है, सर्कुलेशन के थ्रू नाक में पहुंचता है, फिर नाक के म्यूकोसा में रहता है, फिर वहां से नेजल डिस्चार्ज के द्वारा वो बाहर निकलता है। उसके बाद मीरासीडियम अवस्था जो है उसके नाक से बाहर निकलती है। और मीरासीडियम अवस्था जब घोंघा उसका स्मेल मिलता है तो उसमें प्रवेश करता है मीरासीडियम अवस्था। नेजल ग्रैनुलोमा के लक्षण। नेजल ग्रैनुलोमा में जो ऑर्गेनिज्म होता है शिस्टोसोमा नेजेलिस, शिस्टोसोमा बोविस होता है। इसके नाक में क्या होता है कि जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है उसमें सूजन आ जाती है और ग्रैनुलोमा नाक के अंदर बनता है, ट्यूमर लाइक स्ट्रक्चर बनता है, जिससे कि नाक को चोक कर देता है या इनकम्प्लीट चोक रहता है। उससे उसको सांस लेने में दिक्कत होती है और सांस की दर बहुत तेज लेने लगता है। तो वो काफ़ी बेचैन सा महसूस होता है और ज़्यादा पुराना होने पर नेजल डिस्चार्ज आता है, म्यूकोपुरुलेंट नेजल डिस्चार्ज रहता है। और साथ में ट्यूमर को फूटने से उसको खून भी आता रहता है नाक के साथ साथ, म्यूकोपुरुलेंट के साथ में। और जैसा कि हमने बताया सांस लेने में तकलीफ होती है, जानवर बेचैन रहता है, दूध उत्पादन घटता है और जुकाम उसको बार बार होता है और छींकता रहता है। ऐसा लगता है जैसे कुछ निकाल रहा हो, निकालने के लिए। तो हम उसका डायग्नोसिस करते हैं। एक तो लक्षण के आधार पर डायग्नोसिस करते हैं और हिस्ट्री लेने पे हमको पता चलता है। फिर नेजल डिस्चार्ज और फीकल सैंपल का एग्जामिनेशन करते हैं तो शिस्टोसोमा के ऑर्गेनिज्म हमको उसमें पाए जाते हैं और मिलते हैं, जिससे हमको कंफर्म पता हो जाता है कि इसको नेजल ग्रैनुलोमा हुआ है। और अब हम उसका उपचार लास्ट में करते हैं। उपचार करने में हम क्या करते हैं कि एक साल्ट आता है इंजेक्शन एंथियोमेलिन। एंथियोमेलिन को हम क्या करते हैं 20 ml डीप इंट्रामस्कुलर लगाते हैं। और सप्ताह में अगर एक बार में नहीं ठीक होता तो हमको अगर रिपीट करने की आवश्यकता होती है तो हम सप्ताह बाद ही रिपीट करते हैं। और मैक्सिमम जो है 2 बार या 3 बार ही लगाते हैं। अगर इतने में से ठीक हो गया तो फिर बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फिर अल्टीमेटली हमको क्या करना पड़ता है, सर्जरी करना पड़ता है।
और सर्जरी में जब हम सर्जरी से नाक से ये जो ग्रेनुलोमा है, ग्रेनुलोमा को जब हम काटते हैं तो उसमें घाव होता है और ब्लीडिंग होती है। इसकी ड्रेसिंग करने के लिए हम एक विशेष प्रकार से करते हैं, क्योंकि कभी कभी नाक के ऊपर भी घाव हो जाता है, तो उसको ड्रेसिंग करने के लिए अगर हम पूरा गाज पीस उसमें डाल देते हैं तो नाक पूरा चौक हो जाएगी। तो उससे बचने के लिए हम क्या करते हैं, नाक के साइज की पतली पाइप लेते हैं और उसमें इस तरह से हम क्या करते हैं कि ऐसे ले लेते हैं ऐसे, ताकि उसमें कीड़े मकोड़े न जाएं, और इस साइड से उसको ऐसे करते हैं और उसको यहाँ से हम ऐसे रैप कर लेते हैं, और इस साइड की ओपनिंग हमारी खुली रहती है ताकि यहाँ सांस आए। और ऐसे हम इन साइड यहाँ पे बीटाडीन डालते हैं। बीटाडीन डालने के बाद ऐसे पे डालने से क्या होता है कि नाक के चारों तरफ वो ये ये जो बैंडेज है ये टच रहता है, तो हमारी ड्रेसिंग होती है। ऐसे हम 6 से 7 दिन तक जब ड्रेसिंग करते हैं तो जो एंटीबायोटिक है और बी कॉम्प्लेक्स है, पेन किलर है, और जो है प्रेडनिसोलोन का लगाते हुए हम करते हैं, और साथ में एंथियोमेलिन को भी लगाते हैं, तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसका ऑपरेशन हमने बहुत सक्सेसफुली किया है, वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। ठीक है, थैंक यू। जैसा कि हम इस गाय में खून बह रहा है और डिस्चार्ज भी आता है, अब हम इसकी सर्जरी के द्वारा हम इसके ट्यूमर को निकाल रहे हैं। जैसा कि इसमें ट्यूमर दिख रहा है और ट्यूमर दिखाने की कोशिश किए हैं, और हम इसी ट्यूमर को काट के निकाल दिए हैं। फिर इसका नेजल पैसेज क्लियर हो गया है। फिर उसमें जो कि पाइप का बैंडेज बीटाडीन से इसकी हमने लगातार 6-7 दिन तक ड्रेसिंग किया, और ड्रेसिंग करने के बाद फिर हमें जो है बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है, और ये पूर्णतः स्वस्थ हो गई है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और